BR Lab कलिंग सुपर स्पेशलिटी हॉस्पिटल भुवनेश्वर अभिज्ञ डाक्तर अत्याधुनिक चिकित्सा सुलभ मूल्य रे कौनसी रोग को अवहेला करंतु नहीं। अभिज्ञ डाक्तरंक सह परामर्श करिबा पई कॉल करंतु 9117911911। वेंटिलेटर है गोटे प्रकार मेसीन बा जंत्र जोटा लगेकरी पेशेंट को आमे निश्वास दे पारू। जो पेशेंट निश्वास नबारे कष्ट होता है, धईसई होता, देह को ऑक्सीजन जाऊ न थाए बा देहरु कार्बन डाइऑक्साइड बाहर को आसु न थाए, से भाया पेशेंट को वेंटिलेटर रे लगेया को पड़े। वेंटिलेटर आमे दी प्रकार यूज करू। गोटे कहती NIV नॉन इनवेसिव बा बाईपैप जोटा आपन शुणुथे, आउ गोटे है नॉर्मल वेंटिलेटर बा इनवेसिव वेंटिलेटर। बाईपैप रे कौन हुए, प्रथम जो पेशेंट आसते ICU को धईसई होता, देह को ऑक्सीजन जाऊ न थाए, तांको ऑक्सीजन बा इंजेक्शन दिया हुए। जदि से काम न करे गोटे मास्क तांको पाटी आ नाक उपरे लगेकरी मेसीन रे लगेकरी तांको निश्वास दिया हुए, ताकू कुआ हुए बाईपैप वेंटिलेटर। आरटा है इनवेसिव वेंटिलेटर जो थे गोटे छोटिया ट्यूब तांको पाटी थ्रू रु फुसफुस भीतर को दिया हुए, ताकू मेसीन रे लगा हुए आ निश्वास एंड ऑक्सीजन दीटा जाक दिया हुए। ये है वेंटिलेटर चिकित्सा। वेंटिलेटर चिकित्सा दरकार पड़े कहीं कौन सी प्रकार इन्फेक्शन जो थे लंग्स रे पानी जमा हो गला, कौन सी प्रकार पॉइजनिंग जहाँ जो से मैंने निश्वास नहीं पार न था, कार्डियक फेलियर है, सीवियर ब्रेन हेमोरेज है, कौन सी लंबा ज्वर जहाँ देरु सेप्टिसिमिया हो गला, आउ पेशेंट भलरे निश्वास नहीं पार न था, जो पेशेंट डीप कोमारे था, यही सब पेशेंट मान निश्वास भलरे जाऊ ओ तांको बॉडी को ऑक्सीजन मिलू, एथिपाई आमे गोटे जंत्र जोटा को वेंटिलेटर कुआ हुए ताथरे लगे तांको निश्वास दो। BR लाइफ कलिंग हॉस्पिटल गोटे बड़ ICU 30 बेडेड ICU आमर एंड ताधरे जेतिकी बेडेड रिक्वायर्ड से हिसाब रे वेंटिलेटर अच्छी, इनवेसिव एज वेल एज नॉन इनवेसिव बा बाईपैप वेंटिलेटर। राउंड द क्लॉक दरकार पड़ले वेंटिलेटर लगा हुए। कौनसी रोग को अवहेला करंतु नहीं। अभिज्ञ डाक्तरंक सह परामर्श करिबा पई कॉल करंतु 9117911911। BR Lab कलिंग सुपर स्पेशलिटी हॉस्पिटल भुवनेश्वर अभिज्ञ डाक्तर अत्याधुनिक चिकित्सा सुलभ मूल्य रे।